हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ हिचकी कैसी भी हो तुरंत ठीक करेंगे ये उपाय। आइए जानते हैं इसके बारे में। हिचकी आने के कई कारण हो सकते हैं। लगातार हिचकी आना भी एक तरह से बीमारी है। अगर सामान्य उपायों के बाद भी हिचकी ना रुके तो डॉक्टर से राय लेना जरूरी हो जाता है। यूँ तो हिचकी आना आम बात होती है और कभी कभी आ भी सकती है। हिचकी को लेकर आप काफी परेशान हो जाते हैं, लेकिन कई बार हिचकी को रोक पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। हिचकी को रोकने के लिए आप कई तरह के उपाय करते हैं, जैसे पानी पीना या अन्य उपाय आजमाना, लेकिन उसके बावजूद भी हिचकी नहीं रुकती। हिचकी से आपके शरीर में अन्य समस्याएं भी हो सकती हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगी जिसे करने से हिचकी तुरंत ठीक हो जाती है। हालांकि हिचकी के होने के पीछे कोई ठोस कारण का पता अभी तक नहीं चल पाया है, लेकिन इनका होना और फिर गायब हो जाना कई सारी चीजों से जुड़ा हुआ होता है। डायफ्राम की मसल्स की अचानक सिकुड़ने की वजह से हिचकी की स्थिति बनती है। ऐसे में कई सारे घरेलू उपाय इसे निपटने के लिए मदद कर सकते हैं और कई बार हिचकी अपने आप भी रुक जाती है। कुछ लोग ये मानते हैं कि अगर उन्हें हिचकी आ रही है तो उन्हें कोई याद कर रहा है, लेकिन अगर ज्यादा हिचकी आ रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो लगातार याद कर रहा है। हो सकता है कि ये कोई प्रॉब्लम हो, इसलिए डॉक्टर से जरूर मिलना चाहिए। तो आइए जानते हैं कि कैसे हम हिचकी से तुरंत राहत पा सकते हैं। नींबू और शहद। हिचकी आने पर 1 चम्मच नींबू का ताजा रस निकालें और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं और दोनों को मिलाकर चाट लें। इससे हिचकी रुक जाती है। धीरे धीरे खाएं। कई बार तेज खाने से भी हिचकी आने की संभावना बढ़ जाती है। खाना धीरे धीरे चबा चबा कर खाएं, हिचकी आनी बंद हो सकती है। जल्दी खाना खाने और खाने के दौरान बेहद तीखा चीज खा लेने से हिचकी आ जाती है। खाना खाते समय बातचीत करने या गर्दन घुमाने से भी हिचकी आने की संभावना होती है। चॉकलेट पाउडर। जब भी हिचकी की समस्या से परेशान हो तो तुरंत चॉकलेट पाउडर की 1 चम्मच खा ले। इसे खाने से थोड़ी देर में ही हिचकी ठीक हो जाएगी। नमक पानी। थोड़े से नमक को पानी में मिलाकर 1 या 2 घुट पिए। इससे हिचकी की समस्या तुरंत दूर हो जाती है। काली मिर्च। 3 काली मिर्च, थोड़ी सी चीनी या मिश्री का 1 टुकड़ा मुंह में रखकर चबाएं और उसका रस चूसते रहें। चाहे तो 1 घूंट पानी भी पी सकते हैं। इससे तुरंत हिचकी बंद हो जाती है। उल्टी गिनती शुरू कर दे। ये भी मान्यता है कि उल्टी गिनती गिनने से और अचानक से उस व्यक्ति को डराने से भी सामान्य हिचकी ठीक हो जाती है। उल्टी गिनती का मतलब 100 से 1 की तरफ गिनती करना। टमाटर। हिचकी आने पर तुरंत टमाटर को धोकर दांतों से काटकर खाएं, हिचकी ठीक हो जाएगी। साथ ही जब हिचकी आए तो 1 चम्मच पीनट बटर खा ले। इससे सांस लेने की क्रिया में बदलाव होगा और हिचकी बंद हो जाएगी। अगर आपको भी इस तरह की परेशानी हो तो आप इन नुस्खों को अपना सकते हैं और आपको हिचकी की परेशानी से राहत मिलेगी। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू।